Good evening once again, this is Devan Prasad taking another lecture on the C series on programming. Today we will discuss about the functions, and previously we have discussed about the two-dimensional array, and prior to that we have discussed one-dimensional array. Now when we were discussing about the array, so we understood that in what situation or in what scenario we are going to use arrays. So basically, whenever we have a situation and we want to deal with many values together, so definitely we will be creating an array. We will be putting all those values into an array, whether it is 1D array or 2D array as per your requirement, and then we are going to deal with, and then we are going to manipulate all these numbers together in some manner. So for that purpose we were using the array. Similarly, we have approached to one advanced level, and there we are going to see what is function. And to understand the function, first of all we need to understand the purpose of the function. So these two things which are very important regarding the functions are already written here for your convenience. I am going to read it so that you will be getting the meaning of these two lines. So the very first thing regarding the function is, sometimes we need to reuse a piece of code as many times as desired. So for that purpose we are putting that piece of code into a new programming construct that we call function. The second property is, a function has a prototype or signature, sometimes it is also known as signature, that defines three things: name of the function, arguments which the function will receive, and the return value or the return type that the function will return. So basically, if we try to understand, or if we want to understand these two lines regarding the function, so we say simply, we can prepare this type of diagram to understand this. So this is my piece of code, P-I-E-C-E, piece of code. So what I said, that this is my some program or main program, and from this main program, this is the point from where I'll call this function. So functions, or that piece of code I'll call. So this is call, and then something will happen in this piece of code, and at last at this point some value will be returned to the caller. In that case it is the main function. So at this point it is going, we are going to receive in the main function whatever is returned by this piece of code. So we put this piece of code into a function, and start curly braces, end curly braces. So for this purpose we have introduced, or we have come up with a new programming construct that we call function. Okay, so one thing you please remember regarding the function, that there are two things only which are important for the function. First, ek to ye call hoga. Kahan se call hoga? Main program se. Main program matlab main function, jahan आपका मेन प्रोग्राम क्या होता है, मेन फंक्शन, जहाँ आप मेन कोड लिखते हो, वहाँ पे किसी पॉइंट से ये कॉल होगा. जब भी ये कॉल होगा तो कुछ पैरामीटर आप इनको पास करोगे. तो जब आप मेन फंक्शन में कुछ चीज़ें बनाते हो, कुछ वेरिएबल्स बनाते हो, उनके अंदर में वैल्यू रखते हो, तो इनको तो यहाँ कहते हैं पैरामीटर्स, और मोर स्पेसिफिकली एक्चुअल पैरामीटर्स. देन we pass these actual parameters to the functions. So inside the function there must be something that will hold these actual parameters. So yahan function mein inko kehte arguments, to isne kehte function ke arguments. To yahan main function mein jo variable hum bana rahe hain, jinme hum kuch value rakhenge aur jinhe hum log function call mein pass karenge to the function, wo kehlayenge actual parameter,
और फंक्शन जब हमने बनाया तो यहाँ पे इस ब्रैकेट के अंदर में हमें आर्ग्यूमेंट्स बनाने पड़ेंगे फॉर दीज पैरामीटर्स। सो एक बारी वो फंक्शन के पास आ गया तो हम उनको बोलेंगे आर्ग्यूमेंट्स, यानी कि फंक्शन के पास आर्ग्यूमेंट्स और फंक्शन अपने आर्ग्यूमेंट्स में काम कर रहा है। और जब तक हम लोग मेन फंक्शन में हैं और कुछ वेरिएबल बना रहे हैं जिन्हें हम लोग फंक्शन को पास करेंगे तो उनको हम बोलेंगे एक्चुअल पैरामीटर्स। अब फंक्शन ने काम किया आर्ग्यूमेंट्स के ऊपर में, कुछ वैल्यू जनरेट करी और एट लास्ट वो वैल्यू वो जो फंक्शन है रिटर्न करेगा, तो ये कहलाता है रिटर्न वैल्यू या रिटर्न वैल्यू। सो ये जो रिटर्न वैल्यू है ये फिर इस मेन फंक्शन में एट सम पोजिशन पे जहाँ से ये कॉल हुई उसी उसी पोजिशन पे ये रिसीव होने वाली है। तो एक बारी यहाँ से कॉल एंड रिटर्न, कॉल एंड रिटर्न मैकेनिज्म से हमारा फंक्शन के साथ में काम किया जाता है, ठीक है। और डेफिनेटली दैट पीस ऑफ कोड इज़ फॉर सम स्पेसिफिक टास्क। फॉर एग्जाम्पल ये पीस ऑफ कोड हमने लिखा फैक्टोरियल कैलकुलेट करने के लिए, तो हम यहाँ मेन फंक्शन से एक नंबर पास कर रहे हैं इसको, ये पीस ऑफ कोड उस नंबर का फैक्टोरियल कैलकुलेट कर रहा है और जो भी फैक्टोरियल वैल्यू बनती है फिर उस वैल्यू को यहाँ रिटर्न कर रहा है मेन में, एंड देन आफ्टर दैट वी आर प्रिंटिंग दैट वैल्यू इनटू द मेन फंक्शन। सो दिस टाइप ऑफ फैसिलिटी और दिस टाइप ऑफ कोड वी वॉन्ट अगेन एंड अगेन, वी वॉन्ट टू एग्जीक्यूट अगेन एंड अगेन। सो वट इज़ द बेस्ट वे, पुट दैट पीस ऑफ कोड इन टू और इन साइड अ फंक्शन एंड देन यूज दैट फंक्शन एज मैनी टाइम्स एज यू वॉन्ट। सो दैट इज़ द पर्पज वाई द फंक्शंस आर इंट्रोड्यूस इन द प्रोग्रामिंग। ओके, द सेकेंड थिंग इज जब भी हमें पता है कि फंक्शन के साथ में कॉल होना है रिटर्न होना है, कॉल होना है रिटर्न होना है, जब हम कॉल करते हैं तो हम एक्चुअल पैरामीटर्स पास करते हैं और जब हम लोग फंक्शन बनाते हैं तो वहाँ पे एक्चुअल पैरामीटर्स को स्टोर करने के लिए आर्ग्यूमेंट्स बनाते हैं। तो फंक्शंस में क्या है आर्ग्यूमेंट्स, जिसमें कुछ रिसीव होता है, फंक्शन क्या करता है रिटर्न करता है। तो आपको फंक्शंस के सिग्नेचर में या प्रोटोटाइप में दो चीज़ें बतानी होती हैं, एक तो फंक्शन का नाम क्या है, तीन चीज़ें बतानी होती है, एक तो फंक्शन का नाम क्या है, फंक्शन क्या आर्गुमेंट्स रिसीव करने वाला है, किस टाइप के आर्गुमेंट्स, कितने आर्गुमेंट्स और किस टाइप के आर्गुमेंट्स रिसीव करने वाला है, और दूसरा फंक्शन किस टाइप के वैल्यू रिटर्न करने वाला है। तो जब हम एक लाइन में इन चीज़ों को बताते हैं तो दैट इज़ कॉल्ड फंक्शन प्रोटोटाइप। तो फंक्शन प्रोटोटाइप का सीधा सा एग्जाम्पल है, एक जनरल फॉर्मूला आप लोग को याद रखना है। सबसे पहले हम लोग लिखते हैं फंक्शन बनाने के लिए, फंक्शन बनाने के लिए हम लोग फंक्शन प्रोटोटाइप पहले लिखते हैं। तो फंक्शन प्रोटोटाइप में हमें पहली चीज़ बतानी होती है रिटर्न टाइप, उसके बाद नेम ऑफ द फंक्शन होगा, नेम ऑफ फंक्शन जो भी आप रखना चाहते हो, फिर ब्रैकेट लगेगा और ब्रैकेट के अंदर में आर्ग्यूमेंट्स लगेंगे। अब यहाँ पे जो भी चीज़ एंगल ब्रैकेट के अंदर में लिखे इसका सीधा सा मतलब ये ऑप्शनल है, यानी कि आप दे भी सकते हो नहीं भी दे सकते हो। तो इस हिसाब से अगर हम थोड़ा सा ध्यान लगाएं तो हमारे पास दो चेंजेज ये हैं, दो चेंजेज ये हैं। तो जैसे हम ये लगा सकते हैं कि किसी भी फंक्शन के लिए केवल चार ही प्रोटोटाइप पॉसिबल हैं। फॉर एग्जाम्पल एक छोटा सा एग्जाम्पल देख लेते हैं, मान लो मैं एक फंक्शन बनाना चाहता हूँ उसका नाम है सम। पहला केस क्या बन सकता है कि हमने कोई आर्ग्यूमेंट नहीं लिया और कोई रिटर्न टाइप नहीं दिया, यानी कि ये फंक्शन ना तो कोई आर्ग्यूमेंट रिसीव कर रहा है और ना ही ये फंक्शन कुछ रिटर्न कर रहा है। तो सबसे सिंपल जो सिग्नेचर बनेगा या प्रोटोटाइप बनेगा ये होगा, ठीक है। कभी कभी हमने नहीं लिखा, उस नहीं को दिखाने के लिए हम लोग लिखते हैं वॉइड। तो वॉइड लिखो बहुत अच्छी बात है, वर्ड नहीं भी लिखोगे तो इम्प्लिसिटली वो समझा जाएगा वर्ड, वर्ड मतलब नथिंग। ऐसे ही यहाँ पे ब्रैकेट में वर्ड लिखने की ज़रूरत नहीं है, अगर वर्ड लिख भी दोगे तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो एक हमारे पास सिंपल सा तरीका है कि एक बारी हम ये मान के चलते हैं कि हमारे पास कोई रिटर्न वैल्यू नहीं आने वाली, तो हम लोग वर्ड लिख देते हैं, उसके बाद नेम ऑफ द फंक्शन। अब हमारे पास दो सिचुएशन बन सकती हैं, एक बारी आर्ग्यूमेंट आ रहे एक बारी आर्ग्यूमेंट नहीं आ रहे, तो ये वाला सिचुएशन था आर्ग्यूमेंट नहीं आ रहे। फिर इसी का दूसरा वेरिएशन क्या आ सकता है, रिटर्न तो कुछ नहीं कर रहा है लेकिन एक इंटीजर आर्ग्यूमेंट ले रहा है, तो हमने एक इंटीजर आर्ग्यूमेंट बना दिया इंट एक्स। तो ये हो गया हमारा दूसरा सिग्नेचर। अब इसी चीज़ को और रख लेते हैं कि वो रिसीव तो कुछ नहीं कर रहा है लेकिन रिटर्न करता है, मान लो एक इंटीजर वैल्यू, तो एक सिग्नेचर ये बन गया। और वो रिसीव भी करता है एक इंटीजर आर्ग्यूमेंट और एक इंटीजर वैल्यू रिटर्न भी कर रहा है,
तो ये हो गया हमारा चौथा प्रोटोटाइप और चौथा केस। तो ये केस वन है, ये केस टू है, केस थ्री है, केस फोर है। केस वन और टू कैसे बना? हमने आर्ग्यूमेंट्स को देखा और ये मान लिया कि रिटर्न टाइप हमारे पास कुछ नहीं है, तो एक बार ये आर्ग्यूमेंट है, एक बार ये आर्ग्यूमेंट नहीं है। केस थ्री और फोर कैसे बने? हमने रिटर्न टाइप को देखा और फिर हमने मान लिया कि एक बार ये आर्ग्यूमेंट आ रहे हैं और एक बार नहीं आ रहे हैं और एक बार ये आर्ग्यूमेंट आ रहे हैं। तो इससे हम लोग एक प्रूफ कर लेते हैं कि एवरी फंक्शन हैज़ फोर टाइप्स और फोर टाइप्स ऑफ फंक्शन टाइप्स और सिग्नेचर्स। किसी भी फंक्शन के केवल चार ही सिग्नेचर्स हो सकते हैं पॉसिबल। अब ये बनते कैसे हैं, इसके लिए हम लोग एक छोटा सा एग्जांपल बना करके देखेंगे। तो ये एग्जांपल के तौर पे ये चार क्वेश्चन हमने लिए हैं, इन चार क्वेश्चन से हम सब समझेंगे कि फंक्शन कैसे बनाना है। ओके, एंड जब हम फंक्शन बनाते हैं तो हम लोग फंक्शन के प्रोटोटाइप का पूरा यूज़ करेंगे। फंक्शन प्रोटोटाइप से ही पता चलता है कि फंक्शंस कैसे बनेगा। और एक बार हम लोगों ने फंक्शन बना के रख लिया, देन द सेकेंड थिंग इज कॉल दैट फंक्शन फ्रॉम द मेन प्रोग्राम एंड यूज द रिटर्न वैल्यू ऑफ दैट फंक्शन। सो दैट इज द ओनली द प्रोग्रामिंग दैट यू हैव टू डू विद द फंक्शन। सो सबसे पहला एग्जाम्पल उठा लेते हैं कि हमें एक छोटा सा फंक्शन बनाना है कि राइट अ फंक्शन नेम्ड डिस्प्ले दैट प्रिंट्स हेलो। एक फंक्शन बनाना है जिसका नाम है डिस्प्ले और वो हेलो प्रिंट करता है। तो ऐसा कोई एक फंक्शन बनाना है, सिग्नेचर यानी कि डिस्क्रिप्शन हमें दिया हुआ है। तो पहला वाला जो फंक्शन का बनेगा कैसे, उसका नाम क्या रखना है, डी आई एस पी एल ए डिस्प्ले। डिस्क्रिप्शन में उसको कोई आर्ग्यूमेंट की बात नहीं हुई है, कोई रिटर्न टाइप की बात नहीं हुई। तो जब रिटर्न टाइप नहीं दिया तो वॉइड लिख देंगे, आर्ग्यूमेंट नहीं दिया तो ब्लैंक छोड़ देंगे, ब्रैकेट लगेगा, ब्रेसेस लगेगा। वो सिंपली क्या करता है, हेलो प्रिंट करता है। तो प्रिंट टाइप अंदर गए, सीधे सीधे हम लोगों ने हेलो प्रिंट कर दिया, दैट्स इट। वो कुछ रिटर्न नहीं कर रहा तो कोई रिटर्न स्टेटमेंट नहीं लिखेंगे। तो ये हुआ पहला फंक्शन जो इस डिस्क्रिप्शन के लिए बनाया। सो वी नो दैट फंक्शन प्रोटोटाइप कि हमें रिटर्न टाइप पहले लिखना है, फिर नेम ऑफ द फंक्शन लिखना है, फिर आर्ग्यूमेंट्स देने। बट ये सब कैसे देने, हमारे लिए कोई ना कोई डिस्क्रिप्शन होगा, उस डिस्क्रिप्शन के आधार पर देने। तो पहले डिस्क्रिप्शन के आधार पर जो हमारा फंक्शन बना वो कुछ इस तरीके का बनेगा। सेकेंड डिस्क्रिप्शन उठा लेते हैं, राइट अ फंक्शन नेम्ड डिस्प्ले दैट प्रिंट्स हेलो एंड रिटर्न्स एन इंटीजर वैल्यू। ध्यान से देखेंगे तो उसको रिसीव कुछ नहीं हो रहा लेकिन वो फंक्शन हेलो प्रिंट करता है और एक इंटीजर वैल्यू रिटर्न कर रहा है। अब डिस्क्रिप्शन कह रहा है कि इंटीजर वैल्यू रिटर्न कर रहा है, तो रिटर्न टाइप में क्या कर रहा है, एक इंटीजर वैल्यू, तो INT आ जाएगा। नेम क्या है, डिस्प्ले, क्या उसको कोई आर्ग्यूमेंट आ रहे हैं, आर्ग्यूमेंट की कोई बात नहीं हुई तो ब्रैकेट को ब्लैंक छोड़ देंगे। अंदर वो सिंपली क्या काम करता है, हेलो प्रिंट करता है, तो प्रिंट एफ हेलो प्रिंट कर देंगे। एंड वो क्या कर रहा है, एक वैल्यू रिटर्न कर रहा है, तो कुछ भी वैल्यू, कुछ भी इंटीजर वैल्यू। अभी हमारे पास मान लेते हैं हम लोग जीरो रिटर्न कर रहे हैं, या कुछ भी 10, 12, 15, 20 कुछ भी इंटीजर वैल्यू दैट यू वांट टू रिटर्न आप रिटर्न कर सकते हो। तो ये हो गया हमारा दूसरा वाला फंक्शन एज पर द सेकेंड डिस्क्रिप्शन। अच्छा, थर्ड क्वेश्चन क्या है, राइट अ फंक्शन नेम डिस्प्ले दैट टेक्स 10 एज एन आर्ग्यूमेंट एंड प्रिंट्स स्क्वायर ऑफ इट। तो अब यहाँ पे एक फंक्शन ले रहा है, एक आर्ग्यूमेंट ले रहा है, किस टाइप का, इंटीजर टाइप का, दैट इज 10, और फिर वो उसका स्क्वायर करता है और उसको प्रिंट करता है लेकिन कुछ रिटर्न की बात नहीं हुई। तो अब इस वाले फंक्शन को बनाने के लिए कुछ रिटर्न टाइप की बात नहीं हुई है तो void, नाम है डिस्प्ले, एक इंटीजर आर्ग्यूमेंट ले रहा है, तो मान लेते हैं हम लोग x में वो इंटीजर आर्ग्यूमेंट को रखेंगे। अब अंदर आए वो क्या करता है, इसका स्क्वायर निकालता है और प्रिंट करता है। तो सीधे सीधे एक छोटे से स्टेटमेंट हम यहाँ पर लिख सकते हैं, प्रिंट एफ स्क्वायर भी इंटीजर ही होगा % और यहाँ पर लिख देंगे एक्स इंटू एक्स, हो गया स्क्वायर। कुछ वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा इसलिए रिटर्न स्टेटमेंट लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये बना फंक्शन डेफिनेशन फॉर द थर्ड क्वेश्चन। ऐसे लास्ट क्वेश्चन क्या है कि एक इंटीजर आर्ग्यूमेंट रिसीव कर रहा है, उसका स्क्वायर कैलकुलेट कर रहा है और जो भी स्क्वायर कैलकुलेट किया उसे रिटर्न कर रहा है। अब ये वाला काम कैसे करना है, तो बहुत सिंपल है। अभी वो रिटर्न भी करेगा, स्क्वायर रिटर्न करेगा, स्क्वायर भी इंटीजर होगा, तो इंटीजर हो गया, रिटर्न टाइप हो गया इंटीजर, नाम हो गया डिस्प्ले, अंदर एक इंटीजर आर्ग्यूमेंट रिसीव कर रहा है, मान लो एक्स में रिसीव कर लेते हैं। हम एक तरीके से भी कोड लिख सकते हैं, एक सी वेरिएबल बनाते हैं और इसमें एक्स इंटू एक्स रख लेते हैं। अब एक छोटा सा स्टेटमेंट
लिखेंगे रिटर्न, प्रिंट कुछ नहीं कर रहा, प्रिंट के बारे में नहीं है, तो सीधे सीधे स्क्वायर कैलकुलेट करता है और इस स्क्वायर को रिटर्न कर रहा है। तो स्क्वायर किस में है, सी में, सी को रिटर्न कर देगा। तो यह है हमारा फंक्शन फॉर द फोर्थ डिस्क्रिप्शन। ओके, सो विद दिस स्मॉल एक्सरसाइज यू आर गोइंग टू अंडरस्टैंड दैट इफ यू हैव अंडरस्टैंडिंग विद दिस डेफिनेशन ऑफ द फंक्शन और मोर स्पेसिफिकली दिस सिग्नेचर और प्रोटोटाइप ऑफ द फंक्शन, देन यू कैन ईजिली क्रिएट एनी काइंड ऑफ फंक्शन जस्ट बाय लुकिंग एट द डिस्क्रिप्शन ऑफ दैट फंक्शन। ओके, नाउ हाउ डू वी डू द प्रोग्रामिंग विद द फंक्शन और यूजिंग द फंक्शन? सो सिंपली फर्स्ट वी क्रिएट आर फंक्शन एज पर आर डिजायर एंड देन वी कॉल दैट फंक्शन एज पर आर प्रोग्रामिंग स्टाइल। फॉर एग्जाम्पल छोटा सा फंक्शन बना लेते हैं कि एक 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 फंक्शन ही है, लास्ट वाला वेरिएशन उठा लेते हैं कि हमने एक फंक्शन बनाया है। तो पहले फंक्शन बना लेते हैं इंटीजर, इसका नाम रख लेते हैं डिस्प्ले, और ये इंटीजर आर्गुमेंट रिसीव कर रहा है इंट एक्स, और ये क्या करता है, रिटर्न करता है इसका स्क्वायर एक्स इंटू एक्स। तो उसी का छोटा वेरिएशन मैंने बना दिया, सी कैलकुलेट करो, फिर सी को रिटर्न करने से अच्छा यह है कि इसी लाइन में ही मल्टीप्लाई करो और उस मल्टीप्लिकेशन को रिटर्न कर दो। तो ये बन गया हमारा सिंपल फंक्शन। अब नाउ हाउ वी यूज दैट फंक्शन, सो सिंपली वी विल राइट आर मेन फंक्शन। इन द मेन फंक्शन एट दिस पॉइंट वी आर गोइंग टू कॉल दिस फंक्शन। सो जब हम उसको कॉल करेंगे डिस्प्ले, तब हमें यहाँ कुछ ना कुछ वैल्यू पास करना पड़ेगा, दैट इज़ कॉल्ड एक्चुअल पैरामीटर। तो पहले उस एक्चुअल पैरामीटर को हम बना लेंगे, मान लो ए, ए में मुझे मान लो 5 का स्क्वायर चाहिए, तो ए में मैंने 5 रख लिया। अब मैं इस ए को पास कर दूंगा, अब ये पास हुआ तो दिस इज़ कॉल्ड कॉल। जब भी ये लाइन आएगी ये सीधे सीधे इस फंक्शन को कॉल कर लेगा और ये जो ए है ए एक्स में आ जाएगा। देन अंदर गया एक्स इंटू एक्स हुआ, 5 इंटू 5 25, और 25 रिटर्न हो जाएगा क्योंकि रिटर्न टाइप इंटीजर है। अब रिटर्न होकर के ये वैल्यू कहाँ आएगी, इसी पोजीशन पर आएगी जहाँ ये फंक्शन था। तो अगर रिटर्न होकर के ये वैल्यू यहाँ से यहाँ आएगी, तो व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू स्टोर दैट रिटर्न वैल्यू इन सम वेरिएबल। तो इसके लिए मैंने एक वैल्यू बना दी, मान लो एक वेरिएबल बना दिया वेल, और इस वेल में हम लोगों ने इस डिस्प्ले पे आने वाले जो रिटर्न वैल्यू आ रही है उसको स्टोर करके रख दिया। नाउ वी वांट टू प्रिंट इट, तो यहाँ पे एक छोटा सा प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट लिखेंगे, क्या आ रही, इंटीजर वैल्यू आ रही है और किस वेरिएबल में, वैल में है, और इस वैल को हम लोगों ने प्रिंट कर दिया। देन योर गेट सी एच स्क्रीन को रोकने के लिए और कर्ली ब्रेसेस बंद कर दिया। तो हमारा सिंपल सा प्रोग्राम बन गया। तो पहले हम लोगों ने क्या बनाया, मेन के जस्ट ऊपर बनाया फंक्शन, देन हमने लिखा अपना मेन फंक्शन, और मेन फंक्शन से हम लोगों ने उस फंक्शन को यूज़ करना शुरू कर दिया। अब नाउ जितने भी नंबर्स का आपको स्क्वायर कैलकुलेट करके लाना है, यू जस्ट हैव टू मेक दैट वेरिएबल हियर एंड पास दैट वेरिएबल टू दिस फंक्शन। सो ये हमारा क्या हो गया, कोड रीयूज हो गया, कोड को एक बार ही लिखा हम लोगों ने और फिर बार बार अपने हिसाब से, अपने डिजायर के हिसाब से हम लोग उसको रीयूज करते जा रहे हैं। सो दैट इज़ द ब्यूटी ऑफ द फंक्शन। ओके, तो ये छोटा सा प्रोग्राम है, इसी प्रोग्राम का एक इम्प्लीमेंटेशन करके देख लेते हैं कि कैसे आप टर्बो C++ में इस आइडिया को इम्प्लीमेंट करेंगे। इसके लिए मुझे टर्बो C++ का सॉफ्टवेयर चाहिए होता है, विंडोज़ 10 वाले यूजर्स उनका इंस्टॉलेशन इस तरीके से टर्बो C3 एक ऐप के थ्रू इसका इंस्टॉलेशन हुआ होगा। ये विंडो होगी स्टार्ट टर्बो C++ आप स्टार्ट करेंगे, तो एक डॉस बॉक्स में ये सी का जो सॉफ्टवेयर है TC कंपाइलर है ये स्टार्ट हो जाएगा। ऑलरेडी जब ये स्टार्ट होगा तो प्रीवियस जो भी आपने काम किया होगा वो भी आपको देख सकता है। तो यू जस्ट क्लोज दैट वर्क, गो फॉर न्यू करेंगे, कभी कभी अनसेव्ड चीज़ें बार बार दिखाई दे रही हैं तो फिर आप न्यू कर दोगे। अब आपकी पूरी स्क्रीन आ गई, फुल स्क्रीन करने के लिए आप क्या दबाते हो, F5। देन सबसे पहला स्टेप ऑल्ट F करो, सेव करो, क्या एक्सटेंशन के साथ, func1.c। पहली लाइन क्या लिखते हैं, इंक्लूड stdio.h। सेकेंड लाइन क्या लिखेंगे, इंक्लूड conio.h।
stdio.h इसलिए लिखते हैं क्योंकि प्रिंट एफ और स्कैन एफ इसके अंदर में हमें यूज़ कर रहे हैं। conio.h इसलिए लिखते हैं क्योंकि clrscr और getcs फंक्शन कहाँ है, इस लाइब्रेरी में, इस हेडर फाइल में, इसलिए हमें ये यूज़ करने हैं, इंक्लूड करने हैं। देन योर मेन फंक्शन, ओके, बट बिफोर द मेन फंक्शन कभी भी चाहे ऊपर क्रिएट करो चाहे नीचे क्रिएट करो, इट डजेंट चेंज द सीक्वेंस। तो हमें पता है कि यहाँ पे पहला मार्कर क्या होता है, clrscr, ये हो गया। फिर इसके बाद क्या होता है, गेट सी एच, स्क्रीन को रोकने के लिए। अब हमारे पास क्राइटेरिया क्या है, पहले एक फंक्शन बनाएंगे डिस्प्ले, तो इंट डिस्प्ले, उसको क्या आ रहा है, इंटीजर आर्ग्यूमेंट आ रहा है एक्स, और ये फंक्शन क्या करता है, सीधे सीधे रिटर्न करता है एक्स इंटू एक्स। ये हमने ऊपर इस फंक्शन को मेन से पहले भी बना सकते थे, बाद में बना सकते थे, बट ये फंक्शन पहले बनाना ज़रूरी है, पहले फंक्शन बनाते हैं। देन इसका काम क्या रहता है, कॉल करना। तो हमारे पास एक इंटीजर वैल्यू है ए, जिसमें एक वैल्यू रखी है 5, और मैं 5 को पास करूंगा इस फंक्शन को, डिस्प्ले ए को पास कर दिया। जो भी कॉल होने के बाद में रिटर्न वैल्यू आएगी, उसको मैंने एक वेरिएबल वैल में स्टोर करके रखना है। इसके लिए मुझे यहाँ पे वैल नाम का वेरिएबल बनाना पड़ेगा। अब मेरा रिटर्न वैल्यू कहाँ आ गया, वैल में। बस इस प्रिंट ऑफ छोटे से स्टेटमेंट को दी, यहाँ पे छोटा सा स्टेटमेंट लिख देते हैं, दी स्क्वायर इस परसेंटी, जो भी वैल वेरिएबल में उसे प्रिंट कर लो, बस सिंपल सा प्रोग्राम। ओके, सो द फर्स्ट एडवांटेज राइट आफ्टर राइटिंग द प्रोग्राम इन दिस वे इज यू हैव मॉड्यूलराइज द कोड। सो सम कोड इज इन मेन फंक्शन, अदर कोड इज इन डिस्प्ले फंक्शन। सो ये कुछ मॉड्यूलरिटी आ जाती है, एक तो ये एडवांटेज है। दूसरा, ये जो कोड बना, ये जो मॉड्यूल बना डिस्प्ले, ये रीयूजेबल है, इसे बार बार अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो थोड़ा सा देख लेते हैं कहीं पे हमने कोई सिंटैक्टिकल मिस्टेक सुनेगी, फिलहाल तो नहीं। ऑल्ट एफ करेंगे, सेव करेंगे, ऑल्ट आर करेंगे, रन करेंगे। ओके, द कोड परफेक्टली रन्स। सो व्हाट हैपेंड, यू गॉट एन वैल्यू इन इन वेरिएबल ए, देन यू कम टू दिस डिस्प्ले, दैट वैल्यू पास टू दिस फंक्शन एंड रिसीव्ड इन एक्स, देन यू कैलकुलेट एक्स इंटू एक्स एंड यू रिटर्न इट, दैट रिटर्न वैल्यू गोज टू द वैल वेरिएबल, एंड देन योर वैल वैल्यू इज प्रिंटेड बाय द प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट, एंड फाइनली इट इज डिस्प्लेड ऑन द स्क्रीन। ओके, सो दिस थिंग्स हैपन when you use the function programming. Okay, so again, suppose later on you want to see what is the square of let's say 10, so you just change the value of a and rest of the code will be same and will work perfectly. You will save it, you will run the program, and you will see the square of 10 is 100. Okay, so ye hai sabse bada advantage function. So with this real implementation or small implementation of the function programming, so you are going to understand the concept of the function. So let me quickly summarize the things. So the first thing regarding the function that you have to understand is, first, the purpose for what the functions are introduced. So the only purpose is we want to reuse a piece of code as per our desired. So where we are putting that piece of code into a function. Then second thing which is important, that every function has 4 prototypes. And what the prototype tells? So prototype tells 3 things: name of the function, arguments of the function, and return type of the function. Wo 4 types of function prototype or function signature kya ho sakte hain, wo is formula se nikal jata hai. ये अपना जनरल तरीका है। इसमें सबसे पहले रिटर्न टाइप लिखते हैं, फिर नेम ऑफ द फंक्शन लिखते हैं, ब्रैकेट लगाते हैं, आर्ग्यूमेंट्स देते हैं। एक बार ही हम मान लेते हैं कि रिटर्न टाइप नहीं है, तो हमारे पास सिंपल सा प्रोटोटाइप बन जाता है कि आर्ग्यूमेंट है, आर्ग्यूमेंट नहीं है। जहाँ पे कोई चीज़ नहीं होती है, यू कैन प्लेस वॉइड,
और जहाँ पे भी किसी भी पर्टिकुलर टाइप की वैल्यू रिटर्न हो रही है तो दैट पर्टिकुलर डेटा टाइप यू हैव टू राइट। ओके, तो ये हमें लिखना होता है। फिर दूसरा, एक बार ये आर्ग्यूमेंट्स को हम लोग कांस्टेंट रख लेते हैं और मान लेते हैं कि हमारे पास रिटर्न टाइप है, मान लो एक इंटीजर है, तो एक बार इंटीजर रखेंगे कोई आर्ग्यूमेंट नहीं, एक बार इंटीजर रखेंगे आर्ग्यूमेंट है। तो इस तरीके से हमारे फोर टाइप्स, फोर प्रोटोटाइप्स पॉसिबल हो सकते हैं फॉर एवरी फंक्शन। और इसको हम लोगों ने एक प्रोग्रामिंग एक्सरसाइज, एक सिंपल एक्सरसाइज से भी सीख लिया कि इफ़ आई विल गिव यू दिस फोर डिस्क्रिप्शंस, आर यू एबल टू राइट द फंक्शंस बेस्ड ऑन दोज डिस्क्रिप्शंस। और ये फंक्शंस को लिखने के लिए प्रोटोटाइप का नॉलेज होना ज़रूरी है। देन हमने एक सिंपल सा प्रोग्राम बनाया, वहाँ पे हमने सीखा कि अच्छा, हम मेन प्रोग्राम बनाएंगे और अपना जो फंक्शन हमने बनाया होगा उसे हम अपने मेन प्रोग्राम से कॉल करके देखना होगा। सो हम हमेशा क्या बनाते हैं, फंक्शन बना के रख लेते हैं, देन हम कॉल ऑन रिटर्न का यूज़ कर रहे होते हैं। जब हम कॉल करते हैं तो हम कुछ पैरामीटर पास करेंगे और वो पैरामीटर कहाँ जाएंगे फंक्शन में, आर्ग्यूमेंट्स में जाएंगे। देन द फंक्शन विल वर्क ऑन द आर्ग्यूमेंट्स और बाद में फंक्शन एक वैल्यू रिटर्न कर रहा होगा। वापस वो रिटर्न वैल्यू कहाँ आएगी, मेन फंक्शन में आएगी जहाँ से ये फंक्शन कॉल हुआ था। और देन वी आर गेटिंग द रिटर्न वैल्यू इन सम वेरिएबल एंड देन यूजिंग। तो ये हमारा सिंपल सा तरीका होता है फंक्शन के साथ में काम करने का। अब यहाँ पे एक छोटा सा एक्सरसाइज और आ जाता है, एक छोटा सा कंसेप्ट और आ जाता है कि हमें पता है कि फंक्शंस को कॉल किया जाएगा और जब हम कॉल करेंगे तो कुछ एक्चुअल पैरामीटर हम पास करेंगे। तो एक्चुअल पैरामीटर पास करने के अब हमारे पास दो तरीके हो जाते हैं। द फर्स्ट मैथड ऑफ पासिंग द एक्चुअल पैरामीटर इज कॉल्ड कॉल बाय वैल्यू, इसे कहते हैं कॉल बाय वैल्यू। और दूसरे मैथड को कहते हैं कॉल बाय रेफरेंस, कॉल बाय रेफरेंस। इन दोनों में क्या है, इनके नाम से पता चल रहा है, एक बार ही हम लोग वैल्यू पास कर रहे हैं यानी कि कॉपी पास कर रहे हैं, जो भी एक्चुअल पैरामीटर में है उसे हम पास कर रहे हैं, वो आर्ग्यूमेंट में जाके कॉपी हो जा रहा है। तो ये हुआ कॉल बाय वैल्यू। और एक बार ही हम लोग पास कर रहे हैं कॉल बाय रेफरेंस, यानी कि एक लिंक बना रहे हैं और लिंक पास कर रहे हैं। इसको समझाने के लिए मैं क्लास में एक छोटा सा एग्जांपल यूज़ करता हूँ कि सपोज मेरे पास तीन पीडीएफ फाइल हैं और मैं शेयर करना चाहता हूँ आपके साथ में। एक तो तरीका यह है कि मैं तीन पीडीएफ, एक कॉपी मेरे पास रखे हुए, उनकी एक कॉपी बनाऊँ और आप लोग को मैं मेल कर दूँ, तो एक एक कॉपी आप लोग के पास भी आ जाएगी और मेरे पास भी रहेगी। तो आपके पास आपकी कॉपी है, आप अपनी कॉपी को चाहे डिलीट करो, मॉडिफाई करो, कुछ भी करो, पर मेरे पास जो कॉपी है उसमें कोई चेंजेस नहीं होने वाला। तो ये क्या तरीका हुआ, ये कॉल बाय वैल्यू का तरीका हुआ। दूसरा तरीका क्या होता है कि मैं अब उन तीन पीडीएफ को एक ड्राइव में रख दूं और इसका लिंक मैं आप लोग के साथ में शेयर करूं। तो लिंक आपके पास आ रहा है लेकिन एक्चुअल डॉक्यूमेंट एक ही जगह पे है, मेरी ड्राइव में। अब आप इस लिंक की मदद से इन डॉक्यूमेंट को डिलीट भी कर सकते हैं, मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो एक्चुअल आपके ये जो डॉक्यूमेंट चेंज होने शुरू हो जाएंगे। तो ये वाला तरीका कौन सा है, रेफरेंस। रेफरेंस जब भी है तो उसको याद रखने के लिए मान लो लिंक है कि आपने डॉक्यूमेंट एक जगह रख दिए, एक्चुअल पैरामीटर एक जगह रख दिए, केवल लिंक भेज रहे हैं। और वैल्यू का मतलब है कि नहीं, आप एक एक कॉपी उनको भेज रहे हैं। तो एक एक कॉपी आपके पास थी और यही एक एक कॉपी आपने हर किसी को दे दिए। तो आप वर्क कर रहे हो अपनी कॉपी पे लेकिन ओरिजिनल में क्या हो रहा है इससे कोई मतलब नहीं है आपको, और ओरिजिनल वैल्यू आपकी एज इट इज़ रहती है। ओके, तो इसी चीज़ को समझाने के लिए हम एक छोटा सा डायग्राम का यूज़ कर लेते हैं। तो मान लो आपका मेन में एक वेरिएबल है ए, इसमें है 10, एक मेन फंक्शन में एक वेरिएबल है बी, इसमें पड़ा है 20। अब हम कोई एक फंक्शन बना रहे हैं डू सम और इनमें ए और बी पास कर रहे हैं, तो क्या हो गए, एक्चुअल पैरामीटर। पास करने के बाद हम यहाँ पे प्रिंट करना चाहते हैं, प्रिंट एफ परसेंट डी कि ए की वैल्यू क्या है, और ऐसे ही यहाँ पे पास करना चाहते हैं प्रिंट एफ परसेंट डी बी की वैल्यू क्या है। अब नीचे कहीं फंक्शन है, मान लो वो फंक्शन कुछ इस तरीके से काम करता है कि उसमें कोई रिटर्न टाइप नहीं है लेकिन वो सम करता है, लेकिन सम करने का भी उसका एक तरीका है। तो ये ए को रिसीव करने के लिए उसने एक आर्ग्यूमेंट बनाया है एक्स, और बी को रिसीव करने के लिए एक आर्ग्यूमेंट बनाया है वाई। अब वो सबसे पहले क्या करता है कि एक वेरिएबल बनाता है मान लो सी, और सबसे पहले वो प्लस प्लस एक्स प्लस प्लस कर देता है, यानी कि एक्स को इंक्रीमेंट कर देता है, फिर वो वाई को भी इंक्रीमेंट कर देता है,
देन फिर जो ये इंक्रीमेंटेड वैल्यू है इनको वो ऐड करता है x प्लस वाई, और फिर वो इनकी वैल्यू को रिटर्न कर देता है, मान लेते हैं या रिटर्न नहीं करवाते, सपोज प्रिंट कर देता है, तो प्रिंट एफ परसेंट डी सी की वैल्यू प्रिंट कर देता है, कोई वैल्यू रिटर्न नहीं हो रही है। तो अब अगर देखा जाए रन टाइम पे जब ये प्रोग्राम चलेगा और ये वाला कोड एग्जीक्यूट होगा, तो आपके पास यहाँ पे एक और वेरिएबल क्रिएट हो जाएगा एक्स, और उसमें ए की वैल्यू कॉपी हो जाएगी 10, और एक और वेरिएबल क्रिएट हो जाएगा वाई, और उसमें बी की वैल्यू कॉपी हो जाएगी 20। देन यहाँ पे आते ही जैसे ही वो सी पे आएगा तो एक और वेरिएबल क्रिएट कर देगा सी, और इस पॉइंट पर आके सी में इन दोनों का सम, किन दोनों का सम, एक्स की वैल्यू अपडेट होकर के कितनी हो जाएगी 11, और वाई की वैल्यू अपडेट होकर के कितनी आ जाएगी 21। देन 21 प्लस 11 जोड़ करके कितना हो जाएगा 32, तो सी में एक वैल्यू आ जाएगी 32, और फिर बाद में 32 को प्रिंट करेगा। सो नाउ यू सी इन दिस एग्जांपल दैट द ए इज कॉपी टू एक्स, बी इज कॉपी टू वाई, मीन्स टू एक्स्ट्रा वेरिएबल्स आर क्रिएटेड एंड देन द ए एंड बी वैल्यूज आर कॉपी टू दीज टू एक्स्ट्रा वेरिएबल्स एंड देन यू आर वर्किंग ऑन दिस एक्स एंड वाई ओनली। अब जो भी काम कर रहे हो एक्स और वाई के साथ में कर रहे हो, प्लस प्लस किसका हुआ, एक्स का हुआ और वाई का हुआ, क्या एक्स प्लस प्लस करने से ए में चेंज आया, नहीं आया, बी में चेंज आया, नहीं आया, क्योंकि यू आर वर्किंग ऑन योर ओन कॉपी, और फिर जो भी आपने इनके साथ में काम किया वो आपने सी वेरिएबल में रख के या सी वेरिएबल में जोड़ दिया या सी वेरिएबल में रख लिया, और एक नया वेरिएबल भी क्रिएट हो गया सी वेरिएबल। अब जो फंक्शन ने काम किया वो तो सी को प्रिंट कर देगा 32 आ रहा है, लेकिन जब बाद में जब आप यहाँ पे आओगे इस लाइन को एग्जीक्यूट करोगे, ए को प्रिंट करोगे तो ए प्रिंट करेगा 10 जो वैल्यू एक्चुअल में पड़ी हुई थी, और बी को प्रिंट करोगे तो वो वैल्यू क्या कितनी प्रिंट होने वाली, 20 प्रिंट होने वाली। अब यही चीज़ दूसरी तरफ देखिए, अगेन द सेम सिचुएशन वी हैव, ए है और बी है 20, अगेन वही फंक्शन है मेरे पास, लेकिन इस बारी मैं ए पास नहीं करके मैं एड्रेस ऑफ ए पास कर रहा हूँ। एड्रेस जैसे ही लग जाएगा समझ जाना लिंक बन गया, रेफरेंस बन गया, तो मैं ए पास नहीं कर रहा, ए का एड्रेस पास कर रहा हूँ, यानी कि रेफरेंस पास कर रहा हूँ ए का, ऐसे ही रेफरेंस ऑफ बी पास कर दिया, पहला चेंज तो ये आया। अब इसके बाद मैं यहाँ पे प्रिंट एफ करना चाहता हूँ परसेंट डी, और ए को प्रिंट करना चाहता, और यहाँ पे भी प्रिंट एफ करना चाहता हूँ परसेंट बी डी, और बी को भी प्रिंट करना चाहता हूँ। चलो आए नीचे। अब एक चीज़ हमेशा याद रखना, यहाँ पे एक आगे वाला चैप्टर पढ़ेंगे पॉइंटर, वहाँ पे अच्छे से समझ में आएगी कि हमारे को पता है एक सीधा सा कंसेप्ट है कि भाई जिस टाइप के वैल्यू आप बनाओगे उसी टाइप का आर्गुमेंट, जिस टाइप का एक्चुअल पैरामीटर है उसी टाइप का आर्गुमेंट आपको बनाना पड़ेगा। अगर आपने इंट बनाया तो आर्गुमेंट भी इंट बनाना पड़ेगा, लेकिन एक छोटा सा चेंज आ जाएगा, अगर आप रेफरेंस बना रहे हो यानी कि एड्रेस बना रहे हो तो आपका जो आर्ग्यूमेंट है वो पॉइंटर होना चाहिए, पॉइंटर, बस इतना सा है। अब पॉइंटर को बनाते कैसे, पॉइंटर को बनाने का सिंपल सा तरीका होता है, किसी भी वेरिएबल के आगे अगर आप ये स्टार सिंबल लगा दोगे तो ये पॉइंटर मानते हैं। तो पॉइंटर पी का मतलब है कि अब पी एक वेरिएबल नहीं है, पी एक पॉइंटर है, पॉइंटर है इसका मतलब पी में क्या स्टोर हुआ होगा, कोई एड्रेस स्टोर हुआ होगा, वैल्यू नहीं, ठीक है। तो अब अगर हम यहाँ पे डू सम को बनाएंगे तो हम यहाँ पे ऐसे बोलने वाले हैं कि ठीक है आप एड्रेस भेज रहे हो तो मैं नीचे इसको रखूँगा पॉइंटर एक्स में, आप एड्रेस ऑफ बी भेज रहे हो तो मैं इसको रखूँगा पॉइंटर वाई में, लेकिन अगर आप ए भेजते तो मैं रखता एक्स विदाउट पॉइंटर। तो अब एक चीज़ हमेशा मान लेनी कि जब भी मैं एड्रेस भेजूँगा तो नीचे मुझे क्या चाहिए स्टोर करने के लिए, पॉइंटर चाहिए। अब जो भी है वो पॉइंटर में, जो भी काम होगा वो पॉइंटर के साथ में होगा, तो इंट सी मुझे चाहिए पॉइंटर एक्स, एक्स की जगह पे आप पॉइंटर एक्स लिखना, मैं उसको प्लस प्लस कर रहा हूँ, फिर वाई की जगह पे आप मुझे क्या लिखना है पॉइंटर वाई, उसका मुझे प्लस प्लस करना, ब्रैकेट इसलिए लगा रहा हूँ ताकि ये प्लस प्लस और ये जो पॉइंटर वाला सिंबल है क्लैश ना करे। उसके बाद सी में जो भी मैं रख रहा हूँ वो क्या रख रहा हूँ, पॉइंटर एक्स प्लस पॉइंटर वाई, उसके बाद हम सीधे सीधे प्रिंट एफ कर रहे हैं, प्रिंट एफ परसेंट डी और सी को मैंने प्रिंट कर दिया, कर्ली ब्रेसेस से अपने प्रोग्राम को बंद कर दिया। नाउ इफ यू विल सी दैट
कि अब हमने ए और बी पास नहीं किया, एड्रेस ऑफ ए एंड एड्रेस ऑफ बी पास कर दिया। इसका मीनिंग ये है कि अब यहाँ पे एक्स्ट्रा वेरिएबल एक्स और वाई क्रिएट नहीं होने वाले, बल्कि क्या हो गया, एक तरीके का लिंक क्रिएट हो गया। तो इसके लिए एक लिंक क्रिएट हो गया जो पॉइंटेड है एक्स से, और इसके लिए एक लिंक क्रिएट हो गया जो पॉइंटेड हो गया वाई से। अब आप जो भी कर रहे हो पॉइंटर एक्स प्लस प्लस, इसका मतलब ए अपडेट हो रहा है इनडायरेक्टली, आपका ए जो है वो अपडेट हो रहा है, सॉरी फॉर इनडायरेक्टली ए आपका अपडेट हो रहा है। तो ए अपडेट होकर के हुआ 11, बी अपडेट होकर करके हो जाएगा 12, 11 और प्लस 12 ये दौड़ करके, अभी जो सी है वो तो आपका 32 ही बनेगा, एक ही वेरिएबल क्रिएट होगा वो होगा 32, लेकिन जब हाँ ए को प्रिंट करेंगे तो ये 11 प्रिंट करेगा और बी को प्रिंट करेंगे तो ये अपना 21 प्रिंट करेगा। तो ये है रेफरेंस की कहानी। अब हमारे को सीधा सा एक छोटा सा क्वेश्चन बन जाता है कि कॉल बाय रेफरेंस या एक जब पॉइंटर पढ़ेंगे तो पॉइंटर का एप्लीकेशन क्या है। तो पॉइंटर के दो एप्लीकेशन है, पॉइंटर का एक एप्लीकेशन एरे के साथ है, एक फंक्शन के साथ में। तो अभी कोई पूछे कि पॉइंटर का फंक्शन क्यों क्या एप्लीकेशन है, तो आप बोलेंगे कि पॉइंटर जो यूज़ होता है फंक्शन में कॉल बाय रेफरेंस को इम्प्लीमेंट करने के लिए यूज होता है। एरे में क्या है वो एरे के, जब हम पॉइंटर वाला चैप्टर पढ़ेंगे तब समझ में आएगा। ओके सो ये कॉल बाय रेफरेंस एंड कॉल बाय वैल्यू, तो इनका एक प्रोग्राम हम बना कर करके देखेंगे इन द नेक्स्ट लेक्चर। सो टिल देन आई एम